चीता 100 किलोमीटर की स्पीड से भाग रहा होता है और जरा सी भी गलती उसको गिरा सकती है। जंगल में वो अपने शिकार के पीछे इतनी तेज दौड़ लगाता है, हवा भी उसके साथ रेस हार जाती है। अचानक शिकार एकदम से डायरेक्शन बदल देता है। अब चीता के पास सिर्फ 1 सेकंड होता है रिएक्ट करने का, वरना टक्कर पक्की। उसी पर वो अपनी लंबी पूंछ को झटके से अपोजिट साइड ले जाता है और उसकी पूरी बॉडी तुरंत बैलेंस संभाल लेती है। मतलब पूंछ सिर्फ नहीं होती, वो उसके कंट्रोल और स्टेबिलिटी का हिडन पार्ट होती है। इसी वजह से चीता इतनी तेज स्पीड पर भी बिना गिरे शार्प टर्न्स ले लेता है।